when I used to touch my back, so it used to feel like a curve. And this was feeling like I could literally feel a curve on my back. So that part now seems quite straight. Now I can like touch on my back and I can feel that this part seems straight. So, सर आपको क्या प्रॉब्लम आ रही है? मुझे बैक में एक्चुअली पेन है, बैक पेन है, फिर ये लेग में भी, लेफ़्ट लेग में यहाँ पे पेन होता है, जब चलते हैं तो एक पेन भी सेंसेशन फील होता है, एंड लेफ़्ट शोल्डर में और लेफ़्ट नेक में, तो पूरे ऑलमोस्ट लेफ़्ट साइड में ही पेन है। जब ऐसा इस तरफ भी करता ना तो यहाँ पे दुखता है, तो ये सब प्रॉब्लम्स है। एंड ज़्यादा देर खड़े रहने पर फिर बैक पेन शुरू हो जाता है, तो ये सब प्रॉब्लम्स हो रही है अभी फ़िलहाल तो। एंड ये 24/7 वाला प्रॉब्लम्स है, 24/7 ये पेन के साथ में हमें रहना पड़ रहा है। ये पहले मैं मैन्युअली चेक कर लेता हूँ क्या प्रॉब्लम है। हाथ ये सर यहाँ पर स्वेलिंग है, यहाँ पर है ना इन्फ्लेमेशन है, यहाँ पर जगह पे पेन हो रहा है। ये अभी थोड़ा कम, इधर इस तरफ पेन हो रहा है। हाँ उस तरफ पे। अच्छा, इस तरफ पेन है। अच्छा, इस तरफ भी है। इन्हीं लाइन में भी। हाँ अच्छा, इधर उधर उससे पहले इधर यहाँ पर भी प्रॉब्लम है। बॉडी एकदम लूज रखना। डीप ब्रेथ लो, ब्रेथ आउट। अभी जब मैं बोलूँगा ना तभी ब्रेथ इन लेना। ब्रेथ इन, डीप ब्रेथ, ब्रेथ आउट, लूज, टेक अ डीप ब्रेथ, ब्रेथ आउट, डीप ब्रेथ, ब्रेथ आउट, बॉडी लूज। अब कैसा लग रहा है गर्दन रखने में? गर्दन फ्री लग रही है? हाँ बहुत फ्री। ये जो स्टिफनेस भी फ़र्क हो गया। बस सीधा लेट जाओ। ओह lovely, good. This seems good. Take a deep breath, breath out. अब उस तरफ देखो। हाँ उस तरफ पलटी, करवट पे लेट जाओ, उस तरफ देख के। हाँ बराबर। ये पैर, ये लेग स्ट्रेट रखो, ये फोल्ड, परफेक्ट। डीप ब्रेथ लो, ब्रेथ आउट, डन। सीधा लेट जाओगे। सीधा लेट जाओ। लूज लूज, रिलैक्स।
पेन हो रहा है? हाँ, यहाँ पर पेन हो रहा है ना? अच्छा, ये नहीं जा रहा है ना? अच्छा, लूज रखो। पेन हुआ? अच्छा, अब देखो, अब फ्रीली जा रहा है पहले के मुकाबले, है ना? अभी थोड़ा फ्री हुआ ना, पहले थोड़ा पेन हो रहा था ना। और ये भी फ्रीली जा रहा है ना अभी। लूज, हाँ, लूज लूज लूज। लूज, लूज, एक मिनट। डन। यहाँ पर जो है इन्फ्लेमेशन है, यहाँ पर आइसिंग करना भूलना नहीं। आइस पैक लगाना है आपको 1 वीक तक, दिन में 3 टाइम लगाना है, 10 मिनट्स तक, ठीक है? हाँ हाँ, अच्छा लग रहा है अभी पहले से। जैसे यहाँ से ऐसे कर्व जैसा, कैसा आपका कमर कर्व जैसा कर्व फील हो रहा था, वो स्ट्रेट फील हो रहा है अभी। अच्छा, It has been a very good experience till now. I had very serious back issues because of that. Um, my legs were also like, I was having problems in my legs, my neck, my shoulder, as well as my back. So yeah, it was very stressful. And after this sessions, like I did certain therapies from Dr. Muhammad. So now back, when I used to touch my back, so it used to feel like a curve. And this was feeling like I could literally feel a curve on my back. So that part now seems quite straight. Now I can like touch on my back and I can feel that this part seems straight. So let's see how long it goes now. Currently I'm feeling very good, like neck wise. This was quite like a frozen neck I had. That is also now improved. So inshallah, let's see how it goes. Now it seems fine. Alhamdulillah. Thank you.